तो उस पे वीडियो को पूरी देखें। आज कौन सी गाड़ियों का पापड़ बनेगा, देखते हैं दोस्तों। उसे देखने से पहले एक काम और आपको करना होगा। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। अब देखो कौन सी गाड़ी का पापड़ बनेगा।